तेलंगाना की शान पोटले की हलीम अब ओनली 140 रुपीज प्लेट मिल जाता। रॉयल हलीम पर इसमें असली पोटले का घोटा मारते, इसे खाते कि अपा पापा पापा अकबर भाई का डायलॉग याद आ जाना मालूम ना लपा। कहाँ पे मिल जाता बोले तो जहराबाद मीना बाजार अरफात मस्जिद बी साइड बेजुगम टेक्सटाइल। इसमें आपको रवा कम गोश्त की क्वांटिटी ज्यादा मिल जाते। इसका जायका भी लाजवाब रहता, एक बार खाते कि बूढ़ा भी जवान हो जाते। कई को बोले तो वो जान रहते आप पोटले में। मटन हलीम के अलावा यहाँ पर चिकन हलीम भी मिल जाते। मटन हलीम ओनली 140 रुपीज प्लेट, फैमिली पैक 320 रुपीज, जम्बो पैक 500 रुपीज ओनली। चिकन हलीम 80 रुपीज प्लेट, फैमिली पैक 200 रुपीज ओनली, जम्बो पैक 350 रुपीज ओनली। ये रेशेदार दानेदार हलीम का जायका देखने से जितना जायकेदार दिख रहा ना, खाने में भी लाजवाब रहता। तो विजिट कीजिए, असली पोटले का लुत्फ उठाइए। एक बार खाते कि दिल नहीं भरने वाला है, ऐसा निवाला उठा के आप बोल के खाते कि चेहरे पे ताजगी आ जाती। नाउ विजिट रॉयल हलीम। वीडियो सेव एंड शेयर जरूर कीजिए। ये नूर नूर सहर बरकतों भरी इफ्तार, ये रहमतों में नहाए हुए